फ्रेंड्स, कैसा होगा अगर आप एक बटन दबाएं और लाउड सायरन बज जाए, वो भी बिना ऑर्डिनो यूज किए, सिर्फ 5-6 कंपोनेंट से। तो आज का प्रोजेक्ट आपके लिए, देखो मैं इसे चला के दिखाता हूँ। वेलकम टू टिनीट्रॉनिक्स। आज हम बनाने वाले एक सिंपल ट्रांजिस्टर बेस्ड सायरन सर्किट, जिसमें हम यूज करेंगे TIP42C ट्रांजिस्टर और 2N2222 NPN ट्रांजिस्टर। यह बहुत ही यूजफुल प्रोजेक्ट है, वीडियो को एंड तक देखें। चलो स्टार्ट करते हैं। इस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए हमें चाहिए एक TIP42C ट्रांजिस्टर, एक 2N2222 ट्रांजिस्टर, एक 220 म्यूएफ कैपेसिटर, एक 223 PF, एक 1K रजिस्टर, एक 22K रजिस्टर, एक 47K रजिस्टर, एक पुश बटन, एक स्पीकर, एक 9 वोल्ट बैटरी एंड कनेक्टर। ये सभी कंपोनेंट आपको आसानी से मार्केट में मिल जाएंगे, या आप इन्हें ऑनलाइन भी ऑर्डर कर सकते हैं। सर्किट डायग्राम आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब हम सर्किट को स्टेप बाय स्टेप बनाते हैं, वीडियो में बने रहें। पहले हम TIP42C को होल्ड कर लेते हैं। अब दूसरे ट्रांजिस्टर के कलेक्टर को पहले ट्रांजिस्टर के बेस पर लगाएंगे। दूसरे ट्रांजिस्टर के एमीटर पर कैपेसिटर का नेगेटिव लगाएंगे। कैपेसिटर के पॉजिटिव और 2N2222 के बेस के बीच 22K रजिस्टर लगाएंगे। अब इस ट्रांजिस्टर के बेस पर PF लगाएंगे। पहले ट्रांजिस्टर के कलेक्टर और PF के बीच 1K रजिस्टर, पहले ट्रांजिस्टर के एमीटर पर पुश बटन, इसके दूसरे पॉइंट पर 47K रजिस्टर और रजिस्टर का दूसरा पॉइंट कैपेसिटर के पॉजिटिव से कनेक्ट करेंगे। TIP42C के बेस पर स्पीकर का पॉजिटिव, और 2N2222 के एमीटर पर स्पीकर का नेगेटिव। रेड वायर को पहले ट्रांजिस्टर के एमीटर पर लगाएंगे। और ब्लैक वायर को दूसरे ट्रांजिस्टर के एमीटर पर लगाएंगे। अब हमारा सर्किट रेडी है। इसे टेस्ट करने के लिए हम 12 वोल्ट की बैटरी का यूज़ करेंगे, जिससे हम लाउड साउंड ले सकें। चलो इसे टेस्ट करते हैं।
देखिए एक बटन से लाउड सायरन बज रहा है। अगर आप फ्रिक्वेंसी में कुछ चेंज करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। कैपेसिटर की वैल्यू को बढ़ा सकते हैं जिससे स्लो फ्रिक्वेंसी मिलेगी। ये था हमारा आज का प्रोजेक्ट। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।